हलो दोस्तों, G-coil वाली autopilot का केबल चेंज करेंगे, हमार पास cotton का केबल और एक sillu है, back cover हम इसका निकाल लेंगे, बाद में selector switch का ऊपर का cap निकाल लेना है, और screw driver से selector switch खोल लेना है, हम इसका कड़क वायर निकाल के फिक देंगे, और cotton का वायर हम इसमें लगा देंगे, य इसके बाड़ी को अर्थिंग होना भी बहुत जरूरी है, मल्टी केबल ही यूस करना है, साइट से अंदर केबल लेना है, और अर्थिंग का वायर चील के अर्थिंग लगा देना है, इसके बाड़ी को अर्थिंग रहेंगा, तो अपने बाड़ी को अर्थिंग नहीं लग का यूज करना इसके अंदर बहुत जरूरी है सेलेक्टर स्विच जैसे निगाले थे सेम वैसे ही लगा देना है तो वीडियो पसन आई तो लाइक करें शेयर करें और हमारे यूट्यूब चानल को सस्क्राइब करें